गाइस, रिसेंटली मुझे मिला है देव अमृत नेचुरल तुलसी हनी। सच कहूँ तो ये मुझे असली हनी जैसा फील देता है, जैसे बिल्कुल प्योर रॉ और बिना किसी मिलावट का। पता है आपको, मैं रोज इसे मॉर्निंग में लेती हूँ। वैसे आजकल मार्केट में काफी फेक प्रोडक्ट चलते हैं, लेकिन देव अमृत ऐसा प्रोडक्ट लाया है जो प्योर और रॉ भी है। काफी फायदे हैं, जैसे अगर आपको वेट लॉस करना है या फिर अच्छी सेहत चाहिए तो देव अमृत का नेचुरल तुलसी हनी जरूर इस्तेमाल करें, वो भी 100% गारंटी के साथ।